साथियों नमस्कार। और हमारे साथ हैं योगीराज ब्रजभूषण त्यागी जी। हम इनका भी नमस्कार करेंगे और कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करेंगे और जानेंगे हम योगी जी से कुंजल क्रिया क्या है और इसके क्या क्या लाभ हैं। कृपा करके हमारे दर्शकों को इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताइए। धन्यवाद। शिव कुमार जी नमस्कार। नमस्कार। सभी दर्शकों को नमस्कार। कुंजल क्रिया पानी पी करके उसको उल्टी करना है। कुंजल क्रिया से वात पित्त कफ तीनों का समन होता है। जिनका कफ बढ़ा हुआ है, वायु बढ़ी हुई है या पित्त बढ़ा हुआ है, कुंजल क्रिया करने से वो अपनी सम अवस्था में आ जाता है, शांत हो जाता है। कुंजल क्रिया करने के लिए हमें 4 से 5 गिलास पानी को गुनगुना गर्म कर लेना है और उसमें उतना नमक डालना है जितना कि आप सब्जी में डालते हैं। डाल करके उसको पीना है और कैसे पिएंगे उसको भी समझेंगे। इस तरह से अपने एडियो, ये हमारी जो एडी हैं, इनको ऐसे उठाएंगे ऊपर और पंजे के बल बैठेंगे। ऐसे उखड़ू बैठना है और एक हाथ में जग और एक हाथ में गिलास, फटाफट करके दमादम पीना है और फिर उसको उल्टी कर देना है। तो ये देखा आपने कैसे करते हैं कुंजल क्रिया। कुंजल क्रिया के करने से जो कफ होता है अंदर वो निकल जाता है, पित्त होता है वो भी निकल जाता है और जो वायु होती है वो भी निकल जाती है और वात पित्त कफ तीनों समावस्था में आ जाते हैं। कुंजल क्रिया को आपको रोज नहीं करना है, केवल किसी बीमारी की अवस्था में ही आप इसे रोज कर सकते हैं। जब बीमारी नॉर्मल हो जाए तब इसको रोज नहीं करना है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। धन्यवाद योगी जी। और साथियों, आज आपने जाना कुंजल क्रिया कैसे होती है। हल्का गुनगुना पानी लेना है, उसमें हल्का नमक डालना है और 5 से 6 गिलास पानी पीना है। पीने के बाद में मुंह से उंगली डाल के उस पानी को बाहर निकालना है। उससे आपका पित्त, कफ और वायु तीनों में से कोई भी अगर बढ़ा हुआ है तो वो तुरंत आपके पेट की सफाई करता है और आपके शरीर को बैलेंस बनाता है। और साथियों, इसमें आपने ये भी जाना योगी जी से कि इसको रोज़ रोज़ नहीं करना है, इसे जब ही करना है जब आप किसी भी बीमारी से ग्रस्त हों। और साथियों, इसमें एक बहुत ज़रूरी ध्यान रखना है कि जब आपका पेट से पानी निकलना बंद हो जाए तो अनावश्यक जोर ना लगाएं पानी निकालने के, क्योंकि उससे जो है आपकी आंतों पे भी जोर पड़ता है। बस केवल जो साधारण तरीके से पानी निकल रहा है उतना ही पानी निकालें।
इस चीज़ का भी आपको बहुत ख्याल रखना है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी, और हम उम्मीद करेंगे कि आपने योगी से अच्छी तरह सीख लिया है और इसको अपने जीवन में अपनाकर अपना जीवन सुखमय बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।